अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, वेलकम टू फैज़ ब्लॉग। देखिए ये है ग्लैमर BS6 मॉडल और इसमें इंजन में एक आवाज़ आ रहा था जैसे कि मैग्नेट घिस रहा हो, घस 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 करके। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग आर्मेचर कोयल का प्रॉब्लम दिख रहा है। यहाँ पर मैग्नेट का नट भी टाइट है, यहाँ पर ढीला वगैरह कुछ नहीं है। और यहाँ पर जो है देखिए मैग्नेट कोयल आपको दिखाते हैं कि ये है मैग्नेट कोयल, सारा ठीक है। यहाँ पर बस एक कोयल ये वाला ख़राब हो गया है, जल गया है। देखिए यहाँ पर काला दिख रहा है आपको, जल चुका है। यहाँ पर ये ख़राब है और ये ख़राब होने का कारण क्या है चलिए आप लोग को दिखाते हैं। यहाँ पर देखिए हमने अभी हल्का सा टंकी उठाया है और यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग, देखिए यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ वायर है, देख सकते हैं यहाँ पर आर्मेचर कोयल का वायर आके कनेक्ट होता है। ये जो वायर है यहाँ पर देखिए कट चुका है, यहाँ पर ऐसे सेट के बॉडी में था, मैंने ग्राउंड हो रहा था ये वायर सादा वाला जो आर्मेचर कोयल से आता है, उसी के कारण उस पे लोड पड़ा है, ये कोयल पे लोड पड़ा है और ये कोयल जल गया है। तो हमें इसे देखते हैं, रिपेयर होगा तो ठीक है, नहीं तो चेंज करना पड़ेगा। कभी भी इस तरह से आवाज़ आए तो आप लोग कोयल को भी ज़रूर चेक कर ले एक बार। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।